ठंड का मौसम आते ही वायरल इन्फेक्शन बढ़ने लगते हैं। नाक बहना, गला खराब और लगातार खांसी ये सर्दियों की पहचान बन जाते हैं। ऑफिस और स्कूल में एक को हो तो कुछ ही दिनों में सबको हो जाता है। गुनगुना पानी, भाप और घरेलू नुस्खे ही राहत देते हैं, लेकिन जब वायरल तेज हो जाए तो बुखार शरीर को तोड़ कर रख देता है। इस मौसम में थोड़ा सा ध्यान ना दिया जाए तो साधारण जुकाम भी बड़ी दिक्कत बन सकता है। यही है सर्दियों की असली चुनौती। हेल्थ से जुड़ी ऐसी कई और जानकारी के लिए फेलिक्स हॉस्पिटल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और डॉक्टर की अपॉइंटमेंट के लिए दिए गए नंबर 9810455953 पर संपर्क करें।